निर्मित इस फोर्ट की दीवारों से टपकता था ब्लड। रात को आती थी रोने की आवाज। रोहतास जिला से लगभग 55 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है रोहतासगढ़ का किला। फ्रांसीसी इतिहासकार बुकानन ने लगभग 200 साल से पहले इस रोहतासगढ़ का किला देखने आए थे। यहाँ से लौटने के बाद उन्होंने एक दस्तावेज में चर्चा की थी कि इस किले की दीवारों से खून टपकता रहता है। उन्होंने ये भी चर्चा की थी कि जब स्थानीय लोगों से बात की गई तो पता चला कि रात होने के बाद किले से रोने की आवाज आती है। 28 मील तक फैला है किला। कहा जाता है कि सोन नदी के बहाव वाली दिशा में पहाड़ी पर स्थित इस प्राचीन और मजबूत किले का निर्माण त्रेता युग में अयोध्या के सूर्यवंशी राजा त्रिशंकु के पुत्र और राजा हरिश्चंद्र के पुत्र रोहिताश ने कराया था। बहुत दिनों तक यह हिंदू राजाओं के अधिकार में रहा, लेकिन 16वीं सदी में मुसलमानों के अधिकार में चला गया और अनेक वर्षों तक उनके अधीन रहा। इतिहासकारों की माने तो किले की चारदीवारी का निर्माण शेरशाह ने सुरक्षा के दृष्टिकोण से कराया था, ताकि कोई किले पर हमला न कर सके। बताया जाता है कि स्वतंत्रता संग्राम की पहली लड़ाई 1857 के समय अमर सिंह ने यहीं से अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह का संचालन किया था। ऐसा है ये किला रोहतासगढ़ का किला। काफी भव्य है। किले का घेरा 28 मील तक फैला हुआ है। इसमें कुल 83 दरवाजे हैं, जिनमें मुख्य चारा घोड़ा घाट, राजघाट, कठौतिया घाट व मेड़ा घाट है। प्रवेश द्वार पर निर्मित हाथी दरवाजों के बुर्ज, दीवारों पर पेंटिंग अद्भुत है। रंग महल, शीश महल, पंचा महल, खूंटा महल, आयना महल, रानी का झरोखा, मानसिंह की कचहरी आज भी मौजूद हैं। परिसर में अनेक इमारतें हैं जिनकी भव्यता देखी जा सकती है।